अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू गुलनाज का बावर्ची खाना। आज हम आपको सेब का मुरब्बा बनाना सिखाएंगे, जिसके लिए हमने 3 सेब लिए हैं। 2 सेब हमने छीलकर काट लिए हैं और 1 सेब का हमने जूस निकाल लिया है। हमने 2 लौंगे लिए हैं, 1 चुटकी हमने नमक लिया है, आधी चाय का चम्मच हमने लाल वाली पिसी हुई मिर्चें ली है और 1 कटोरी हमने चीनी ली है। इसे बनाने की तरकीब देखते हैं। उससे पहले आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा, जो बिल्कुल फ्री है। हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन ज़रूर दबाइएगा और नोटिफिकेशन में जाकर ऑल का ऑप्शन ज़रूर क्लिक कीजिएगा, ताकि हमारी सारी रेसिपी आपको सबसे पहले मिल सके। गरम हो गया, उसमें हम 1 गिलास जो जूस निकाला था वो डालेंगे। और साथ ही इसमें हम डाल देंगे 1 प्याली चीनी, 2 लौंगे, 1 चुटकी नमक और आधी चाय का चम्मच पिसी हुई लाल मिर्ची। और ये हमने 2 सेब जो छील कर काट लिए थे वो हम इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे। देखिए, हमारे सेब को मुरब्बे को पकते हुए 5 मिनट हो गए हैं। जो सेब है हमारे वो काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुके हैं। देखिए, काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुके हैं और ये थोड़े और सॉफ्ट होंगे। इसको मज़ीद हम 5 मिनट और पकाएंगे। तकरीबन 10 मिनट हो गए इसको पकते हुए और जो हमारा सेब है वो भी सॉफ्ट हो चुके हैं बिल्कुल। और हमने इसको घोटना नहीं है, इसको सेब को इतने बड़े बड़े टुकड़े ही रखने हैं और ये बिल्कुल गल चुके हैं। देखिए, हमारे जो सेब के टुकड़े हैं वो चमक गए हैं और ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। और आपने इसी तरह ही इसको रखना है, ज़्यादा घोटना नहीं है। और ये तैयार हो चुका है और अब हम इसका चूल्हा बंद कर दें। देखिए, हमारा सेब का मुरब्बा जो है वो तैयार हो चुका है और ये बहुत कम वक्त में तैयार हो गया है। हमने एक सेब का हमने जूस निकाला था और 2 सेब हमने छिलके डाले थे, वो हमने बनाया है। आप इसे सुबह बच्चों को भी दे सकते हैं, पराठे के साथ, डबल रोटी के साथ। बच्चे बहुत शौक से खाते हैं। ये बना सकते हैं इस तरीके से। आप खुद भी खाएं, दूसरे को भी खिलाएं। हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगली डिश तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मुरब्बे को पकते हुए 5 मिनट हो गए हैं। जो सेब है हमारे वो काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुके हैं। देखिए, काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो चुके हैं और ये थोड़े और सॉफ्ट होंगे। इसको मज़ीद हम 5 मिनट और पकाएंगे। तकरीबन 10 मिनट हो गए इसको पकते हुए और जो हमारा सेब है वो भी सॉफ्ट हो चुके हैं बिल्कुल। और हमने इसको घोटना नहीं है, इसको सेब को इतने बड़े बड़े टुकड़े ही रखने हैं और ये बिल्कुल गल चुके हैं। देखिए, हमारे जो सेब के टुकड़े हैं वो चमक गए हैं और ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। और आपने इसी तरह ही इसको रखना है, ज़्यादा घोटना नहीं है। और ये तैयार हो चुका है और अब हम इसका चूल्हा बंद कर दें।